आप इंजन ऑयल चेंज कराते हो, लेकिन ये बदलते हो या नहीं? ये होता है कार का ऑयल फिल्टर। इंजन में जो ऑयल घूमता है उसमें धूल, मेटल पार्टिकल्स और कार्बन मिल जाता है। ऑयल फिल्टर का काम होता है इस गंदे ऑयल को फिल्टर करके इंजन में पहुंचाना। अगर आप ऑयल चेंज करो लेकिन ऑयल फिल्टर चेंज ना करो तो नया ऑयल भी तुरंत गंदा हो जाता है और इंजन को प्रॉपर प्रोटेक्शन नहीं मिलती। इसका रिजल्ट होता है इंजन नॉइज बढ़ना, पिकअप कम होना और लॉन्ग टर्म में इंजन डैमेज। इसलिए हर सर्विस में ऑयल के साथ ऑयल फिल्टर चेंज करना कंपलसरी होता है ताकि इंजन को मिले प्योर क्लीन ऑयल और इंजन चले स्मूथ एंड लॉन्ग लाइफ। ये छोटी सी चीज थी लेकिन इंजन के लिए काफी प्रोटेक्शन होती है। थैंक यू। सेफ ड्राइव इन सेफ लाइफ।